उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। बानो की किचन में एक नई और बहुत ही जबरदस्त वीडियो के साथ आ गई हूँ। गाइस, जैसा कि आपको पता है कि सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं। सर्दियों में नज़ला जुकाम हर घर में ये होते हैं, चाहे वो बच्चे हैं या बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, जवान हैं, उनको नज़ला जुकाम बहुत ज़्यादा होता है। आज मैं नज़ले जुकाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी लेके आई हूँ, जिसे आप घर पे बहुत ही इजीली बना सकते हैं। उस पर कोई भी पैसे नहीं लगते। आज मैं आपको लेमन ग्रास का बहुत ही ज़बरदस्त कहवा बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही इजी बनता है। अगर आपके पास फ्रेश लेमन ग्रास नहीं है तो आप बाजार से पंसारी की शॉप से ले आए लेमन ग्रास। तकरीबन 30 या 50 रुपीज़ के काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगे। आप लाके वो थोड़े से तकरीबन आपने पानी में डाल के इसका कहवा बना लेना है। अगर आपको शुगर नहीं है तो आप इसमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं, हनी भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको शुगर का मसला है, आप मीठा पसंद नहीं करते या डॉक्टर ने आपको मना किया हुआ है मीठा पीने से, तो आप इसमें कोई चीज़ ऐड ना करें। इसकी वैसे ही स्मेल और इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही अच्छा होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे नहीं है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दें। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जी गाइस, आज हम लेमन ग्रास का कहवा बनाएंगे। आपको पता है कि लेमन ग्रास जो होता है ना, वो ड्राई में भी मिलता है पंसारी की शॉप से, लेकिन ये मेरे पास फ्रेश है। इसका इतना अच्छा टेस्ट होता है ना कि आप जब इसे बनाएंगे तो पूरे घर में इसकी खुशबू फैल जाएगी। तो इसके तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर हम इसको फ़ायदे बताने बैठ गए ना तो इतनी लंबी वीडियो बन जाएगी। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि लेमन ग्रास का कहवा आप घर पे किस तरह बहुत ही इजीली बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले जो चैनल पे नहीं है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दें। गाइस, अगर पहले से सब्सक्राइबर हैं उसके लिए मैं आपको थैंक्स कहती हूँ, क्योंकि माशाल्लाह आप सबके ताउन और सपोर्ट से मेरा चैनल तरक्की कर रहा है। उम्मीद करती हूँ इसी तरह आप मेरे चैनल के साथ सपोर्ट करेंगे और मेरी वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करेंगे। तो चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जी गाइस, ये देखें तकरीबन 10 से 12 इसके मैंने ये पत्ते ले लिए हैं इस तरह से। गाइस, अगर आपके पास ये नहीं है तो पंसारी की शॉप से ना आपको ये ड्राई लीव भी मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये फ्रेश हो तो जो नर्सरी होती है ना, वहाँ पे जाएं, आपको छोटा सा पौधा मिलेगा। आप वो ला के अपने घर पे लगाएं, या तो गमले में ही रहने दें, या अगर मिट्टी आपके घर है तो गार्डन के अंदर आप वहाँ पे लगा लें। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर आपको सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं, अगर आपको नज़ला जुकाम है, ठीक है, आप ये कहवा पिए तो इंशाल्लाह ताला आपको किसी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इतना टेस्टी होता है कि एक बार पीने से दिल करता है कि बार बार पिए। ये देखें, इस तरह हम इसे छोटे छोटे स्लाइस में कट कर लेंगे। उसके बाद ले लेंगे एक बाउल के अंदर हम इसे डाल देंगे इस तरह से। साथ ही हम जो बाउल है ना, इसे हाफ भर लेंगे पानी से और इस तरह करके हम इन पत्तों को अच्छी तरह करेंगे वॉश। ज़्यादा देर इसे डिप करके नहीं रखना। इससे ये होता है कि इसकी खुशबू का सारा असर इस पानी में निकल जाएगा, जो कि हमने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। अब ये देखें, इसे मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया है। अब चाहें तो हाथ की मदद से भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। ये देखें, इस तरह करके अच्छी तरह वॉश कर लेंगे। चूल्हे के ऊपर मैंने पैन को प्री हीट होने के रख दिया था। उसमें तकरीबन हम 2 गिलास के करीब पानी डालेंगे। ये जो हमारे पास पत्ते हैं ना, इसका तकरीबन 2 कप मैंने कहवा बनाना है। तो इसके लिए हमें तकरीबन 2 गिलास हम इसमें पानी डाल के इसे बॉयल होने के रख देंगे, ताकि जब ये अच्छी तरह पक जाए तो ये 2 कप रह जाए। तो चलिए इसे पैन में डाल के बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जी व्यूअर्स, 2 गिलास भर के ना मैंने पैन के अंदर पानी डाल दिया है। अब ये जो हमारे पास लेमन ग्रास है ना, इसको मैं अच्छी तरह इसका पानी निकाल के ना इसके अंदर ऐड कर दूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी देखिएगा इसकी कितनी प्यारी खुशबू आएगी ना। इसे तकरीबन हम ना कवर करके 5 मिनट के लिए ना कुक होने के लिए रख देंगे। अभी हमने इसके अंदर कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी है। 5 मिनट के लिए हम इसे रख देंगे कुक होने के लिए। तो चलिए मिलते हैं 5 मिनट के बाद। तो जी गाइस, तकरीबन 10 मिनट तक मैंने इसे अच्छे से कुक किया। ये देखिए माशाल्लाह इसका कितना अच्छा कलर आ गया। फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इसे किचन काउंटर पे ले जाएंगे। तो जी गाइस, मैंने इसे ये देखिए इस तरह स्टेन करके कप में डाल दिया है। अब हम टेस्ट के मुताबिक इसमें 1 टेबलस्पून डालेंगे हनी का। कुछ लोग होती हैं जिनको शुगर होती है, वो इसमें ना तो शुगर ऐड करें और ना ही हनी ऐड करें, बस ये टेस्ट के लिए होता है। ये देखिए, डालने के बाद अच्छी तरह करेंगे मिक्स।
गाइस हमारा ना ये बहुत ही टेस्टी सा ना कहवा तैयार हो चुका है। आप इसे सर्दियों में ट्राई कीजिएगा तो फिर देखिएगा इंशाल्लाह ताला आपको नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसे दिन में एक बार पिए तो फिर देखिएगा कि कितना फ़र्क आपके महसूस होगा। तो जी वीवर्स, कैसी लगी आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी इसी तरह बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखें और नई वीडियो के लिए मेरा इंतज़ार करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।